मैं डॉक्टर सूर्या यादव। अगर आप न्यूरो से संबंधित, नसों से संबंधित समस्याओं से जूझ रहे हैं, आपके परिवार में कोई समस्या से जूझ रहा है, अनिद्रा है, अर्धकपारी है, माइग्रेन है, सर्वाइकल है, स्लिप डिस्क है, हाथों का सुन्नपन है, साटिका है, तो हमारे सेंटर पे आएं और अपने आप को रोग मुक्त, दोष मुक्त बनाएं। प्राकृतिक तरीके से उपचार, प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति से उपचार, बगैर किसी दुष्प्रभाव के रोग मुक्त, दोष मुक्त भारत अभियान का हिस्सा बने और अपने आप को, परिवार को, समाज को रोग मुक्त बनाएं। धन्यवाद।